स्नो पे चलने के लिए एक बहुत अच्छी टिप है। आपने देखा होगा जब आप स्नो पर चलते हो तो ऐसी क्रैकिंग साउंड्स आती हैं। तो जब भी आप स्नो पर चलें तो हमेशा कोशिश करें कि वहाँ पर पैर रखें जहाँ पर स्नो नहीं है। इससे आपको क्रैकिंग साउंड नहीं आएगी। ऐसी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें। थैंक यू।